हेलो माय क्रिएटिव फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही हेल्दी स्नैक रेसिपी। आज के वीडियो में मैं बताऊंगी 2 वेरिएंट फूल मखाने के, जो सर्दी के लिए तो बहुत ही बढ़िया हैं। फूल मखानों को लोटस सीड्स भी कहते हैं और इनकी न्यूट्रिशियस वैल्यू बहुत ही हाई होती है। इनमें प्रोटीन और फाइबर बहुत ज्यादा मात्रा में होता है, तो जो लोग वेट लॉस रेसिपीज प्रेफर करते हैं उनके लिए तो ये बहुत ही बढ़िया है। बच्चों और प्रेग्नेंट लेडीज के लिए भी ये परफेक्ट न्यूट्रिशन का सोर्स है, क्योंकि इसमें कैल्शियम भी बहुत ज्यादा मात्रा में होता है। बट आज की रेसिपी में मैं आपको इस तरीके से बनाना बताऊंगी जो सर्दी खांसी के लिए बहुत फायदेमंद होगा। तो आइए फटाफट देख लेते हैं ये दोनों वैरायटी फूल मखानों की। फ्रेंड्स, आप जब भी मेरा कोई वीडियो देखते हैं तो आपको नीचे ये रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखेगा, इसे आप क्लिक कर दीजिए और जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये ग्रे हो जाएगा और इसके पास में आपको बेल आइकन नजर आएगी। आप इसे भी क्लिक कर देंगे इस तरीके से, तो आपको मेरी नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी, जिससे आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। सबसे पहले हम एक पैन हीट कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। इसमें मैं अब फूल मखाने डाल दूंगी। क्योंकि मैं आपको दोनों रेसिपी एक साथ ही बता रही हूँ, इसलिए मैं एक साथ इन्हें रोस्ट कर रही हूँ। इसे हमें मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए रोस्ट करना है, इसे छोड़ना नहीं है और हाई फ्लेम पे नहीं रखना है, ये बहुत जल्दी जल जाएंगे। आप इसे रोस्ट करते हुए बीच बीच में हल्का दबा के देखते रहिएगा, क्योंकि इन मखानों के अंदर कितना मॉइस्चर है ये अलग अलग जगह के हिसाब से, मौसम के हिसाब से फर्क होता है। कभी मॉइस्चर इनमें ज्यादा होता है तो थोड़ा ज्यादा टाइम लग जाता है रोस्ट करने में, और कभी अगर ये सूखे होते हैं बिल्कुल तो बहुत फटाफट 2-3 मिनट में ही रोस्ट हो जाते हैं। ये देखिए, ये इस तरीके से अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब मैं इन्हें पैन में से निकाल दूंगी दूसरी प्लेट में। इसे इस पैन में नहीं रखना है, नहीं तो ये और पैन की गर्मी से ज्यादा रोस्ट हो जाएंगे। पहली वैरायटी के लिए हम ले लेंगे 1 कप फूल मखाने। ये 2 टीस्पून मैंने गुड़ लिया है, ये 1/2 टीस्पून सफेद तिल लिया है मैंने, और ये 1/4 मैंने जिंजर पाउडर लिया है, सॉल्ट का पाउडर भी कहते हैं जिसे। इन सब चीजों के अलावा हमें जरूरत होगी 1 टीस्पून घी की। मैं बनाने जा रही हूँ मीठे मखाने। इसमें मैं यूज करूंगी गुड़ का, जो सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर सर्दी खांसी हो जाए तो ये मखाने खाए जाए और बच्चों को दिए जाए तो उन्हें अच्छे भी बहुत लगेंगे, गले को राहत भी बहुत मिलेगी और सर्दी भी जल्दी ठीक हो जाएगी। इसके लिए मैंने पहले पैन गरम कर लिया है और उसमें डाल दूंगी मैं 1 टीस्पून घी, और घी के गर्म होते ही इसमें हम 2 टीस्पून गुड़ डाल देंगे। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम रखी है और हम इस गुड़ को मेल्ट कर लेंगे। ये गुड़ मेल्ट हो गई है। अब मैं इसके अंदर जो सॉल्ट का पाउडर लिया था वो डाल दूंगी, और मखाने भी डाल दूंगी। इस टाइम पे तिल भी डाल देंगे। गैस बिल्कुल लो फ्लेम पे कर लेना है इसका, और इसे जब तक मिक्स कर लेंगे कि सब मखानों पे अच्छे से ये लग जाए। ये रेडी है, हम इसे बंद कर देंगे और जैसे ही ये ठंडा होगा ये एकदम करारे हो जाएंगे, गुड़ बिल्कुल कड़क हो जाएगा इसके चारों तरफ, और ये अलग भी हो जाएंगे, आराम से टूट भी जाएंगे। अगर ये आपस में चिपकते हैं तो ये टूट भी जाएंगे। दूसरी वैरायटी बनाने के लिए हम ले लेंगे 1 कप फूल मखाने। ये मैंने 1/4 चम्मच सेंधा नमक लिया है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं।
ये 1/4 चम्मच मैंने काली मिर्च का पाउडर लिया है और हमें जरूरत होगी 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर की। और इन सब चीजों के अलावा हम ले लेंगे 1 टीस्पून देसी घी। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। अब मैं नमकीन मखाने बनाना बताऊंगी आपको। इस मखाने में मैंने हल्दी और काली मिर्च का यूज किया है, जो खांसी जुकाम के लिए बहुत ही अच्छी होती है। सर्दियों में अगर बच्चों को भी ये मखाने दिए जाए तो उनको बहुत फायदा करता है। बस आप ये ध्यान रखिएगा, अगर बच्चा छोटा है तो काली मिर्च की मात्रा स्वाद के अनुसार रखिएगा। सबसे पहले हम पैन हीट कर लेंगे और उसमें 1 टीस्पून मैं घी डाल दूंगी, देसी घी। क्योंकि हमने पहले ही मखाने रोस्ट कर लिए हैं, इस रेसिपी को बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। घी गर्म हो गया है और इसमें अब मैं ये मखाने डाल दूंगी। 1 कप मखाने डाल दिए मैंने और इसमें मैं 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डाल दूंगी और साथ ही 1/4 चम्मच काले मिर्च पाउडर डाल दूंगी। इसमें फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखनी है और अब मैं इसमें सेंधा नमक भी डाल दूंगी। बस ये रेडी हो गए हैं हमारे चटपटे तीखे मखाने, जो सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छे हैं। इसे हम निकाल लेंगे। अब ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सर्व कर लिए हैं दोनों ही वैरायटी के मखाने। ये दोनों ही वैरायटी सर्दियों के लिए एकदम परफेक्ट है। जिसे मीठा पसंद हो वो मीठी वाली बना के खाए, गुड़ सौंठ वाली बहुत ही अच्छी है। और देखिए कितनी क्रंची बनी है। सर्दियों में तो मीठी वाली बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, पर अगर आप मीठा कम पसंद करते हैं तो आप ये नमकीन वाली काली मिर्च वाली बना के देखिएगा। इसमें मैंने हल्दी का यूज किया है, तो खांसी अगर होती है बच्चों को और गला जिसमें खराब हो जाता है तो हल्दी और काली मिर्च से बहुत राहत मिलती है। इन मखानों को वैसे तो ज्यादा क्वांटिटी में नहीं बनाना चाहिए क्योंकि बहुत जल्दी सौगी हो जाते हैं, तो आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में बनाकर इन्हें एयर टाइट कंटेनर में रखिए और इसका मजा लीजिए। आप भी ये दोनों वैरायटी बनाकर अपने बच्चों को खिलाइएगा, खुद भी खाइएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन क्लिक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।